बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं ताज़ा हालात यूट्यूब चैनल और आज 26 जुलाई 2025 है और आज दिन है हफ्ते का। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस व्लॉग का आगाज़ करेंगे। शाम ने तुर्की से जंगी जहाज़, मिज़ाइल और हथियार ख़रीद लिए हैं। शाम पर तुर्की इसराइल में जंग का ऐलान भी कर दिया गया है। शाम के इलाके सुवेदा में फिर बगावत हुई है और सुवेदा में दुरूजियों ने खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया है। अमरीका की इसराइल के लिए नई चाल भी शाम के हवाले से सामने आई है। 10 से ज़ायद अरब मुल्कों ने और दीगर मुसलमान मुल्कों ने शाम की मदद का ऐलान कर दिया है। ये खबरों की हेडलाइंस हैं, तफसीलात आपके सामने रखेंगे, लेकिन पहले आप इस यूट्यूब चैनल ताज़ा हालात को सब्सक्राइब कर लें और हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल टॉप 5 न्यूज़ को भी ज्वाइन कर लें। हमारे एक्स अकाउंट, व्हाट्सएप चैनल, फेसबुक अकाउंट को भी ज्वाइन कर लें। आगाज़ करेंगे सबसे पहले एक बड़ी खबर इस वक्त मेरे सामने मौजूद है और ये खबर तुर्की से है कि तुर्क वज़ीर दिफा से मुलाकात की है शाम के एयर चीफ आसिम हवारी ने और ये मुलाकात बुनियादी तौर पर शाम का एक बड़ा फौजी वफद तुर्की में हथियार ख़रीदने के लिए गया हुआ है। इस सिलसिले में ये मुलाकात हुई है। रिपोर्ट के मुताबिक इस मुलाकात में तुर्क वज़ीर दिफा से जो ज़रूरी सामान है फ़ौज के लिए और मुल्क के दिफा के लिए वो शामी फ़ौज ने ख़रीदने का फ़ैसला किया है। ताज़ा इतलात के मुताबिक कई जंगी हेलीकॉप्टर और मुख्तलिफ़ तरह के ड्रोन्स और मुख्तलिफ़ तरह के जंगी जहाज़, जैसे कि तुर्की का जंगी जहाज़ होरजेट है, ये ख़रीदने का फ़ैसला किया है शामी फ़ौज ने। इसके अलावा जो तुर्की की नेवल फोर्स है उसके हेडक्वार्टर का भी दौरा किया है शाम की फ़ौज के कमांडरों ने और तुर्क नेवल फ़ौज के ज़ेरे तहत जो जंगी जहाज़ हैं, जो मुख्तलिफ़ तरह की कश्तियाँ हैं, जो मुख्तलिफ़ तरह के मिज़ाइल या हथियार हैं जो इस्तेमाल में हैं, उन सब को उन्होंने बगौर देखा है और वो भी ख़रीदने का फ़ैसला किया है। अब शाम कैसे ये हथियार ख़रीदेगा? क्या शाम के पास इतना पैसा है? इस हवाले से रिपोर्ट से बताया गया है कि शाम में मुख्तलिफ़ तरह की जो मादनियात हैं उनके बदले ये हथियार ख़रीदे जाएंगे। शाम के अंदर तेल भी है, गैस भी है और दीगर मादनियात भी मौजूद हैं। तो एक स्ट्रेटजिक जो डील है या डिफेंस पैक्ट है वो शाम और तुर्की के दरमियान तय हो गया है और उसके नतीजे में बताया जा रहा है कि कम से कम इब्तदाई तौर पर 100 से 200 टैंक और फौजी गाड़ियाँ तुर्की शाम को देगा और इसके अलावा 20 से 50 के दरमियान फौजी हेलीकॉप्टर हैं जो तुर्की शाम को फराहम करेगा और इसके साथ कम से कम 2 बाहरी जहाज़ हैं और दीगर छोटी नेवल फोर्स के ज़ेर इस्तेमाल जो कश्तियाँ हैं वो फराहम की जाएंगी और मुख्तलिफ़ तरह के रडार सिस्टम और एयर डिफेंस सिस्टम, ड्रोन्स को पकड़ने वाले जो जाम करने वाले सिस्टम होते हैं वो फराहम किए जाएंगे। और इससे भी बड़ा जो मुआहिदा था वो 2-3 दिन पहले हुआ जिसमें तुर्की ने बाकायदा अपनी फ़ौजें शाम के अंदर भेजने का फ़ैसला किया और तुर्की शाम की फ़ौज को भी ट्रेन करेगा और तुर्की शाम के पायलट्स जंगी जहाज़ों के वो भी ट्रेन करेगा और इसके अलावा तुर्की ने अपने टैंक और फ़ौजें और हथियार वगैरह वो शाम के अंदर भेज दी हैं। अभी आज ताज़ा तरीन खबर आई है, तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फ़ैदान, उनका एक ताज़ा बयान है मेरे सामने मौजूद है। उन्होंने कहा कि हमारे पास जितनी मालूमात हैं उन मालूमात में ये बात वाज़ेह है कि इसराइल शाम को तोड़ना चाहता है और शाम पर कब्ज़ा करना चाहता है। हमने अमेरिका को, नेटो को और दीगर मुल्कों को इसराइल के लिए बताया है, यानी हमने इसराइल को पैगाम भेजा है अमेरिका और नेटो के ज़रिए से कि या तो वो शाम में बाज आ जाए, अगर वो शाम में बाज नहीं आएगा तो फिर तुर्की रोकेगा और तुर्की मुकाबला करेगा। ये हाकान फ़ैदान जो तुर्क वज़ीर ख़ारजा है, जो 15 साल तक तुर्की का इंटेलिजेंस चीफ भी रहा है, उसकी ये स्टेटमेंट है। चुनांचे नाज़रीन किराम, एक और ख़बर मेरे सामने मौजूद है कि इसराइल का जो साबिक जो अहम तरीन जो ऑफिशियल रहा है उसका ये बयान इस वक्त मेरे सामने मौजूद है और वो बयान बड़ा अहम है और ये बयान बुनियादी तौर पर जो शमून पेरेस जो था, जो बुनियादी तौर पर शमून पेरेस जो था वो इसराइल का सदर था और उस इसराइली सदर का जो जोनाथन इदरी जो उसका खुसूसी मुशीर था उसका एक बुनियादी तौर पर यह मजमून है जो वायनेट यानी यदीत अहरानोत में छपा है। इसराइल के साबिक सदर के करीबी मुशीर का मजमून छपा जिसमें उसने कहा कि तुर्की और इसराइल में जंग बहुत करीब है क्योंकि तुर्की ने इसराइल के ख़िलाफ़
अपनी दिफाई टेक्नोलॉजी को बढ़ा लिया है और तुर्की मुख्तलिफ अरब मुल्कों के साथ भी ताल्लुकात को बढ़ा रहा है और तुर्की खामोशी से इसराइल का घेरा कर रहा है। इसराइल इस वक्त दिफाई पोजीशन पर है और तुर्की इस वक्त एग्रेसिव पोजीशन पर है। और तुर्की जो शाम में आया है, इससे ये बात वाज़ेह है कि तुर्की इसराइल के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए आ रहा है। ये शमून पेरेस के मुशीर का ये मजमून जो है वो इसराइली अखबार में छपा है और उसमें उसने ये भी कहा कि तुर्की ने तो 1400 से ज़ायद कंपनियां बना ली हैं और इन कंपनियों के ज़रिए से ऐसे मिज़ाइल भी बना लिए हैं जो इसराइल को मार सकते हैं। कल भी खबर आई थी कि तुर्की ने जो नया मिज़ाइल टाइफून ब्लॉक 4 बनाया है, बैलिस्टिक मिज़ाइल या हाइपरसोनिक मिज़ाइल, ये मिज़ाइल बुनियादी तौर पर 2000 किलोमीटर की रेंज का है और ये तुर्की की तरफ से अगर लॉन्च किया जाए तो इसराइल में कहीं पर भी जाकर लग सकता है। तो इस मजमून के अंदर ये बात लिखी गई है कि वो लड़ाई जिसके बारे में बरसों से बातें की जा रही थी, वो लड़ाई बहुत करीब आ चुकी है और किसी भी लम्हे ये लड़ाई हो सकती है। एक और ख़बर है कि तुर्की का जो वज़ीर ख़ारजा है हाकान फ़िदान, उसने बयान दिया है कि शाम में जो कुर्द अलहदगी पसंद हैं वो हथियार फेंक दें। अगर वो हथियार नहीं फेंकेंगे तो तुर्की अपने मज़ीद 40 साल ज़ाया नहीं करेगा। पहले ही 40 सालों से हम शाम में और इराक़ में और तुर्की में कुर्द अलहदगी पसंदों और बागियों का सामना करते रहे हैं। अब जबकि तुर्की में कुर्द अलहदगी पसंदों ने हथियार फेंक दिए हैं तो इराक़ में और शाम में भी जो कुर्द अलहदगी पसंद हैं, जो कुर्दिस्तान बनाना चाहते हैं, वो हथियार फेंक दें। अगर ये काम वो नहीं करेंगे तो फिर हम 40 साल मज़ीद ज़ाया नहीं करेंगे, बल्कि इस मरतबा हम क़ुव्वत और ताकत के साथ लड़ेंगे और फिर वो काम करेंगे जिसकी किसी को तवक्को भी नहीं है। ये तुर्की के वज़ीर ख़ारजा की ताज़ा धमकी भी आई है। इससे जुड़ी हुई एक और बड़ी ख़बर यह है कि सिर्फ तुर्की ही नहीं है जो शाम के मसले पर इतना ज़्यादा फ़िक्रमंद है या इतना ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहा है। मेरे पास खबर है कि 10 से ज़ायद मुल्क हैं जिन्होंने शाम की हिमायत और मदद का ऐलान किया है और ताउन का ऐलान किया है। ये 10 मुल्क कौन से हैं? तुर्की और कतर, सऊदी अरब, कुवैत, UAE, बहरीन, सल्तनत ओमान, मिस्र, उर्दन, यहाँ तक कि इराक़। ये वो 10 मुल्क हैं जो आसपास के हैं जो शाम को हर तरह से सपोर्ट और मदद देने का वादा कर चुके हैं और उनके साथ तिजारती और मुख्तलिफ तरह के ताल्लुकात भी ये शुरू कर चुके हैं। और जो ईरान है, ईरान शाम के मसले पर तुर्की से बहुत नाराज़ है, लेकिन सऊदी अरब की वसातत से ईरान के शामी हुकूमत के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं क्योंकि शाम का बॉर्डर है ईरान के साथ, तो ईरान जो है वो शाम से कभी भी अलहदा नहीं रह सकता है। और फिर ईरान के लोग शाम में आते जाते हैं तो उनके लिए जाहिर है वो वहाँ की हुकूमत के साथ राब्ते जब तक नहीं होंगे तो शाम के लोग कैसे शाम में ईरान के लोग कैसे शाम में आ सकेंगे, ये एक बहुत बड़ा मसला है। तो इसलिए बातचीत जो है वो पसे पर्दा चल रही है। यहाँ पर इसराइल का एक और जो प्लान है वो मैं आपके सामने रखूँगा। सुवेदा जो शाम का जनूबी इलाका है, उसमें जो दुरूज़ी अलहदगी पसंद थे उन्होंने अपनी खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया है। दुरूज़ी सुवेदा के अंदर जो थे, जिनके साथ अभी पिछले हफ्ते लड़ाई हुई थी और झड़पें हुई थी, कबाइल वहाँ पर आए थे, सुवेदा के इलाके में अब हालात दुरूज़ियों के कंट्रोल में चले गए हैं और दुरूज़ियों ने कहा है कि यहाँ पर शामी फ़ौज भी नहीं आ सकती है, शामी पुलिस भी नहीं आ सकती है और शाम की हुकूमत किसी भी तरह से कोई अमल दखल नहीं कर सकती है। सुवेदा के दुरूज़ियों ने अपने आप को खुद मुख्तार और इसराइल के साथ हिमायत करने का ऐलान कर दिया है। और इसराइली वज़ीर आज़म ने जो दुरूज़ियों का मजहबी पेशवा है जो इसराइल के अंदर है, क्योंकि इसराइल में भी 2 से 3 लाख दुरूज़ी रहते हैं और यहाँ सुवेदा के अंदर भी लाखों दुरूज़ी रहते हैं, तो इसराइल के वज़ीर आज़म ने कहा कि हम अपने भाइयों को सुवेदा में दुरूज़ जो भाई हैं हमारे, हम उनको तनहा नहीं छोड़ेंगे, उनकी मदद करेंगे। अब अमेरिका की नई चाल सामने आई है। पेरिस के अंदर फ्रांस में एक मुलाकात हुई है जिसमें अमरीकी सदर ट्रंप का नुमाइंदा खुसूसी बराए शाम टॉम बराक भी था और फ्रांस का वज़ीर ख़ारजा भी था और शामी वज़ीर ख़ारजा असद हसन शहबानी भी था। इन तीनों की मुलाकात हुई है और इनकी मुलाकात में इसराइली जो वज़ीर बराए स्ट्रेटेजिक उमूर दिरमर है बताया जाता है, उससे भी मुलाकात हुई है। तो अमेरिका ने शाम के सुवेदा इलाके पर इसराइल और शाम के बीच, शामी हुकूमत के बीच एक मुआहिदा करवाया है। लेकिन माहिरीन कह रहे हैं कि अमेरिका की ये नई चाल है जो दरअसल शाम के सुवेदा इलाके को खुद मुख्तारी की तरफ ले जा रही है और इसराइल के जो दरा, कुनैतरा, जोलान पहाड़ियों से वाबस्ता इलाके हैं उन पर कब्ज़े को एक तरह से तस्लीम करने की तरफ लेकर जा रहा है, ये जो मुआहिदा किया है। फ़िलहाल जो ख़बर आ रही है वो ये है कि शामी हुकूमत खुद फंसी हुई है और शामी हुकूमत अगर सुवेदा पर हमला करती है
तो इसराइल दमिश्क पर हमला करता है और दमिश्क के सदारती महल और वजारत दिफा की बिल्डिंग को भी इसराइल टारगेट कर चुका है। तो इसी वजह से शाम की हुकूमत ने फौरी तौर पर तुर्की से मदद मांगी है और उनको कहा है कि आप हमें जहाज़ दें, आप हमें रडार सिस्टम दें, आप हमें एयर डिफेंस सिस्टम दें। और तुर्की जाहिर है एकदम वो इसराइल के ख़िलाफ़ शाम के मसले में आकर लड़ाई नहीं कर सकता है, लेकिन तुर्की के अंदर से लोग ये कह रहे हैं कि जिस जंग का इंतज़ार किया जा रहा है, अगरचे तुर्की उस जंग से फ़िलहाल अवॉइड ही करता रहे, पीछे हटता रहे, लेकिन वो जंग होकर रहेगी और उसमें तुर्की को किसी न किसी अंदाज में शामिल होना ही पड़ेगा। अब सूरत हाल ये है कि अमेरिका शामी हुकूमत को कह रहा है कि जैसे हम आपको कह रहे हैं आप हमारी बात माने, हम इसराइल को कंट्रोल करेंगे, लेकिन अमेरिका दरअसल इसराइल को सपोर्ट कर रहा है और शामी हुकूमत को प्रेशराइज करके उसके ऊपर मुख्तलिफ तरह से पाबंदियों का उनके ऊपर तलवार लटका कर उनको कहता है कि अगर तुम हमारी बात नहीं मानोगे तो हम तुम पर पाबंदियाँ ख़त्म नहीं करेंगे और तुम फिर आगे सर्वाइव नहीं कर सकते हो, और अगर तुम हमारे खिलाफ जाओगे तो फिर इसराइल को हम नहीं रोक पाएंगे, वो तुम्हारी हुकूमत को गिरा देगा। जहाँ तक मामला है शाम के जोलानी का, जो शाम का सदर है अहमद अशर, नाज़रीन किराम, उस हवाले से शाम की अवाम उन पर सख्त तनकीद कर रही है और शाम के जोलानी से मुतालबा किया जा रहा है कि तुमने जो इसराइल के ख़िलाफ़ अभी तक कोई बड़ा स्टैंड नहीं लिया है तो तुम हुकूमत करने के अहल नहीं हो। तुम हिकमत और मसलहत के नाम पर तुम खामोश क्यों रह सकते हो जब सुवेदा जैसे इलाके में जहाँ दुरूज़ी हैं वो अलहदगी का ऐलान कर रहे हैं और तुम वहाँ पर अपनी कुव्वत और ताकत को मुसल्लत ना करें। तो शामी हुकूमत के करीबी लोग जो सहाफ़ी हैं, मुख्तलिफ़ तरह के जो लोग हैं, वो ये कह रहे हैं कि शामी हुकूमत वक्त आने पर सुवेदा के अलहदगी पसंदों से और क्रिमिनल लोगों से ज़रूर निपटेगी, लेकिन उससे पहले ज़रा तैयारी कर ली जाए और फिर वक्त बताएगा कि शाम किस तरफ जाता है। बहरहाल नाज़रीन किराम, ये अब तक की कुछ ताज़ा मालूमात थी जो आपके सामने शाम और तुर्की के हवाले से रखी हैं। मज़ीद तफसीलात आती रहेंगी। आप हमारे यूट्यूब चैनल ताज़ा हालात को सब्सक्राइब कर लें, हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल टॉप 5 न्यूज़ को भी ज्वाइन कर लें। इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।